Hello people, this is Sonal Varma from Psychic Astro bringing you your forecast for the second week of October 2014. Stand back. Go. Hello people, this is Sonal Varma from Psychic Astro bringing you your forecast for the second week of October 2016. Yani hum aa gaye hain 2016 ke October ke dusre hafte mein aap logon ke sath kya hone wala hai ye batane ke liye aap sabhi Gemini logon ke sath aur Gemini logon aapke sath badi hi vichitra baatein ho rahi hain aapka hame forecast is seeming to be a little strange. Now why is this a little strange? I don't know. Seems to me as though in love life things have come to a complete stop. You have decided not to have a love life at all, it seems to me. I don't know why, but it seems as though you've become so disappointed with whatever has been happening in your love life that you've decided that no love, no life, no love in your life. So that seems to me to be the case here. Now I don't know how long is this situation going to go on, but it seems to me as though right now you seem to be committed to this kind of a situation that not much is happening at all. So therefore you're not letting much happen also. ऐसा लग रहा है जैसे आप अपनी प्रेम संबंधों में बिल्कुल इस तरह से आ गए कि ना तो प्रेम और ना संबंध हमें कुछ रखना ही नहीं है क्योंकि कोई भी बढ़ोतरी नहीं हो रही प्रेम संबंधों में कोई प्रेम वाला जीवन ही नहीं हो रहा तो आपने सोच लिया है कि हम ना प्रेम करेंगे ना कोई संबंध रखेंगे हम जैसे हैं वैसे ही ठीक है. अब भाई आप कब तक इस तरह से सोच रहेंगे और कब तक इस तरह से चलते रहेंगे ये तो आप ही जाने, लेकिन कहीं कहीं इस तरह की बात आपके दिमाग में चल रही है कि हमें आगे कोई कदम बढ़ाना ही नहीं है. एज फार एज योर लव लाइफ इज कंसर्नड दिस इज द केस, बट एज फार एज योर वर्क लाइफ इज कंसर्नड थिंग्स आर अ लिटिल बेटर बिकॉज इट सीम्स टू मी एज दो दैट देयर इज इफ यू आर अ लेडी पर्टिकुलरली इफ यू आर अ लेडी अबव 35 एंड हु इज समबडी हु इज नॉट वेरी सोशल बट इज अ वेरी गुड हार्टेड पर्सन अ स्पिरिचुअल पर्सन देन आई थिंक दिस इज गोइंग टू बी अ ग्रेट time for you. You're going to be in authority, people are going to be consulting you, your authority and your position will be acknowledged, and your love and your work life is definitely going to take a turn for the better. Even if you're not a person like that, and let's imagine that there's a person like this, a lady like this, who's definitely going to be of help to you and somewhere or the other is going to be proved to be of great benefit. Somewhere or the other you're going to benefit from this person, this lady, and so therefore you should be looking for such a person in your life, in your work life especially. As jahan tak aapke भाई इनका प्रेम संबंधों का सवाल था, हमने आपको बता दिया कि क्या होने वाला है ना प्रेम ना संबंध, लेकिन आपके जहाँ तक कार्य क्षेत्र का सवाल है वहाँ पर बहुत अच्छा कुछ होने वाला है. बहुत अच्छा कैसे होने वाला है? अगर आप महिला हैं 35 वर्ष से ऊपर की, जो कि बहुत ज़्यादा लोगों में तो नहीं घुलती मिलती लेकिन स्पिरिचुअल किस्म की महिला हैं और दिल की अच्छी हैं, तो आप समझ लीजिए कि ये काम का महीना आपके काम का हफ्ता आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है. कहीं ना कहीं आपकी अथॉरिटी, आपके एक तरीके से आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपकी अथॉरिटी, आपका काम, आपका काम करने का तरीका, ये सब चीज़ें जो हैं आपकी पहचानी जाएंगी और इन सब का श्रेय भी आपको दिया जाएगा. तो अगर आप इस उम्र की महिलाएं हैं और काम करती हैं तो समझ लीजिए कि आपके काम के क्षेत्र में आपका हफ्ता काफ़ी अच्छा जाने वाला है. अगर आप इस किस्म की महिला नहीं भी हैं तो समझ लीजिए इस तरह की कोई महिला आप लोगों के जीवन में कुछ ना कुछ अच्छा ही लेकर आएंगी और आपकी बहुत मदद करेंगी, कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद सिद्ध होंगी. एज फार एज योर होम लाइफ इज कंसर्न सीम्स टू मी दैट देयर इज अ बिट ऑफ अ प्रॉब्लम बिटवीन वेरियस factions inside the house. Now why should there be factions in the home? I don't know, but there seems to me to be a lot of factions in the house. A lot of people are not exactly happy with each other and are creating a bit of a problem with each other. People are misunderstanding, people are, you know, miscommunicating with each other. Things are happening which are going wrong, and which is why there's a lot of I should say अपसेट पीपल इन द हाउस, अपसेट विद ईच अदर. कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है जैसे आप लोगों के घर में अलग अलग तरह के लोग बने हुए हैं, यू नो, गुट बन गए हैं एक तरीके से. और भाई क्यों किसी घर में गुट बनने चाहिए ये तो बात गलत है, लेकिन आपके घर में गुट बने हुए हैं और इस वजह से मुझे लग रहा है कि आपकी दिक्कत हो सकती है क्योंकि आप लोग जो हैं एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे, एक दूसरे को मिसअंडरस्टैंड कर रहे हैं, बिल्कुल गलती पर एक दूसरे के चल रहे हैं जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए. और इसमें आप न जाने क्यों बीच का एक हिस्सा लिए हुए हैं जिसमें सब लोग जो हैं आपको कई जगह पर दोषी मान रहे हैं. तो इसलिए आपको बहुत ध्यान रखना चाहिए कि आप इस तरह से ना हो. आपकी हेल्थ में भी मुझे इसी चीज़ का प्रॉब्लम आ रहा है. यू नो, योर रेस्ट ऑफ योर लाइफ इज इन अ वे इफेक्टिंग योर हेल्थ. इट सीम्स टू मी एज दो इफ यू आर अ लेडी देन देयर इज गोइंग टू बी प्रॉब्लम विद योर गायनेकोलॉजिकल हेल्थ, एंड इफ यू आर नॉट अ लेडी देन आई वुड से दैट यू आर जस्ट गोइंग टू बी फीलिंग एक्सट्रीमली डिप्रेस्ड एंड लो इन दिस वीक. अगर आप महिला हैं तो हो सकता है आपको गायनेकोलॉजिकल किसी किस्म की प्रॉब्लम्स हो, लेकिन अगर आप महिला नहीं भी हैं
हैं तो भी आप लो और डिप्रेस्ड फील कर सकते हैं इस हफ्ते में, तो ये हफ्ता आपकी हेल्थ के लिए भी थोड़ा सा भारी सिद्ध हो सकता है। आपके लिए सबसे अच्छा नंबर हम दे रहे हैं आपको नंबर 12, नंबर 12 इज योर बेस्ट नंबर एंड द लकीस्ट कलर दैट यू हैव इज अ डीप शाइनिंग रेड, बहुत अच्छा चमकता हुआ लाल रंग आप लोगों के लिए अच्छा है। आपको हम आपके भाग्य स्कोर में दे रहे हैं इस समय पर 2.5 out of 10, और भाई आपके मैजिक मंत्रा में भी आपको कुछ ना कुछ दिया जाएगा जो आपकी मदद करेगा। आपसे कहा जा रहा है दैट आलसी लोग अपने आप को धैर्यवान कहकर खुद अपने से ही झूठ बोलते हैं। लेजी पीपल ऑफन कॉल देमसेल्व्स पेशेंट पीपल एंड लाई टू themselves only. Now, अब ये कहीं आप ही तो नहीं हैं जो ऐसा फील कर रहे हैं, इस बात का ध्यान रखिए कि कहीं आप जो हैं असल में तो बेहद आलसी हैं लेकिन अपने आप को पेशेंट हैं कह के खुद को ही धोखा दे रहे हैं, कहीं ऐसी बात तो नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अच्छा दोस्तों, अब हम आपसे मिलेंगे अगले हफ्ते, आई होप आपके बेटर नंबर लेकर आए हम। तब तक के लिए अलविदा।